तो भाइयों नमस्कार, राम राम। मैं आपका अपना भाई संजीत कुमार फार्मासिस्ट। जैसे आपको पता है, हम दवाइयों के ओरिजिनल रेट के बारे में बात करते हैं, दवाइयों के बारे में बात करते हैं। आज हम जिस दवाई के बारे में बात करेंगे, हमदर्द कंपनी का जोशीना सिरप होता है। इसको सिरप नहीं, हम एक किस्म से गाढ़ा कह सकते हैं। इसके अंदर तुलसी, लौंग, काली मिर्च और मुलट्ठी से बना हुआ गाढ़ा होता है। चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, सूखी हो, बलगम वाली हो या काली खांसी हो, एकदम से रामबाण तरीके से काम करता है। इसका जो MRP आप देख सकते हो 130 रुपये रहता है और हमें ये 98 रुपये के आसपास